मेरे पास कुछ लोगों ने कमेंट किया कि उनके कंप्यूटर पर ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो रही है, और अगर प्ले होती है तो फिर यहाँ पर साउंड नहीं आती, आवाज़ नहीं आती। मतलब यहाँ पर दो प्रॉब्लम आ रही है, पहला कि ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो रही है, और दूसरा यहाँ पर अगर प्ले होती तो यहाँ पर आवाज़ नहीं आती, मतलब कंप्यूटर सिस्टम पर आवाज़ नहीं आती, साउंड की प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर मैं आपको इस प्रॉब्लम की 100% वर्किंग सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। और ये जो प्रॉब्लम आती है ना, ये अक्सर ड्राइवर की वजह से आती है, ड्राइवर की वजह से जो है ये प्रॉब्लम अक्सर देखने को मिलती है। लेकिन कोई बात नहीं, मैं हूं ना, आज के वीडियो में आपको बताने वाला इस प्रॉब्लम की 100% वर्किंग सॉल्यूशन, जिससे आप आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, वो भी घर में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, स्वागत है आपका टेक किंग संदीप यूट्यूब चैनल पर। अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटे को भी दबा लेना। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पर ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो रही, या फिर प्ले होती है आवाज़ नहीं आती, जैसे कि यहाँ पर मैं प्ले करता हूँ अपने वीडियो को, तो देख सकते हैं यहाँ पर बड़ी आसानी से प्ले हो गई है। लेकिन अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पर प्ले नहीं हो रही है या फिर प्ले होती भी है तो आवाज़ नहीं आ रही, तो आपको करना क्या है, आपको क्या करनी है, आपको अपने सीपीयू के बैक साइड पर आने, ठीक है। बैक साइड पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको 3 अलग अलग पोर्ट मिलेंगे, जिसमें सबसे पहला पोर्ट है यहाँ पर रेड कलर का, दूसरा मिलेगा आपको ग्रीन कलर का, तीसरा ब्लू कलर, और इस पोर्ट को हम ऑडियो इन ऑडियो आउटपुट कहते हैं। तो आपको क्या करनी है, आपको कोई भी एक बूफर का लीड ले लेनी, बूफर, या फिर अगर आपके पास होम थिएटर वगैरह नहीं है तो आप अपने ईयरफोन के लीड को भी यहाँ पर आपको बीच वाले में कनेक्ट करनी, जो ग्रीन कलर का होता है, देख सकते हैं ग्रीन कलर का, इस पर आपको कनेक्ट कर देनी। क्योंकि कई एक ऐसी सीपीयू होती है जहाँ पर जब तक हम इस ग्रीन वाले पे कोई भी एक लीड कनेक्ट नहीं करते आउटपुट का, तब तक हमारे कंप्यूटर पर आवाज़ नहीं आती और ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो पाता। तो आपको ध्यान देनी है, यहाँ पर जो ग्रीन वाला जो पोर्ट दिख रहा है, इस पर आपको अपने होम थिएटर का जो लीड होता है उससे कनेक्ट करनी है, और होम थिएटर नहीं है तो आपको अपने ईयरफोन का भी यहाँ पर कनेक्ट आप कर सकते हैं। इसके बाद आपके कंप्यूटर पर ऑडियो वीडियो प्ले होने लगेगी, साउंड भी आएगा फ्रेंड्स। और अगर इसके बाद भी अगर आपके कंप्यूटर पर आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको करना क्या है, सिंपली आपको अपने कंप्यूटर की जो मदरबोर्ड की जो सीडी होती है, जिस पर सभी ड्राइवर्स मौजूद होते हैं, उस सीडी को अपने कंप्यूटर पर डाल देनी है। और अगर आपके पास मदरबोर्ड की सीडी नहीं है तो आपको ऑनलाइन ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा। और आपको नहीं पता कि ऑनलाइन ड्राइवर इंस्टॉल कैसे करते हैं, तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने कंप्यूटर पर मदरबोर्ड की सीडी को डाल दिया हूँ। यहाँ पर मैं जाता हूँ माई कंप्यूटर पर, यहाँ पर मैं जाता हूँ डीवीडी पर, इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ पर जाने के बाद सिंपली हमारा मदरबोर्ड का जो सीडी है वो यहाँ पर सिंपली रन हो जाएगा, देख सकते हैं ड्राइवर आ गई यहाँ पर। तो मेरे यहाँ पर कंप्यूटर पर मदरबोर्ड लगी है वो है H61, यहाँ पर मैं H61 पर क्लिक करता हूँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कई सारे यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर ड्राइवर देखने को मिलेंगे, जैसे चिपसेट है, INFS है, VGA के है, और ऑडियो वायर्ड वायरलेस ब्लूटूथ सभी चीज़ के यहाँ पर आपको ड्राइवर मिल जाता है। तो हमें अभी ज़रूरत किस चीज़ के, ऑडियो की, क्योंकि हमारे कंप्यूटर पर अभी ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो रही है, साउंड नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, ऑडियो पर क्लिक करेंगे। ऑडियो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो ड्राइवर है वो यहाँ पर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे कंप्यूटर पर ये आसानी से इंस्टॉल होना शुरू हो गई है। तो इसी प्रकार आपको भी अपने कंप्यूटर पर ड्राइवर को इंस्टॉल कर लेनी। इसके बाद आपके कंप्यूटर पर आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी, जो साउंड प्रॉब्लम आ रही थी वो 100% फिक्स हो जाएगी। और अगर इसके बाद भी आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पर ऑडियो वीडियो प्ले नहीं हो रही है, फिर आवाज़ नहीं आ रही, तो आपको अपने कंप्यूटर पर प्लेयर इंस्टॉल करनी है, जैसे VLC प्लेयर, मीडिया प्लेयर हो गया, कई सारी ऐसी प्लेयर होती है। इस पर भी मैंने वीडियो बना दिया, आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको क्या करनी है, अपने कंप्यूटर या लैपटॉप पर प्लेयर इंस्टॉल करनी, उसके बाद आप प्ले कीजिए, 100% आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पर ऑडियो वीडियो प्ले होगा। और मैंने आपको बता दिया, अगर साउंड नहीं आ रही है, साउंड का 100% सॉल्यूशन यही है कि आप अपने कंप्यूटर पर ड्राइवर इंस्टॉल कीजिए। ड्राइवर इंस्टॉल करने के 2 ही ऑप्शन हैं, या तो जो मदरबोर्ड की जो सीडी होती है उसे आप इंसर्ट कीजिए, वहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर आप ऑनलाइन ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने दोनों पर वीडियो बना दिया है, जो आपको सही लगता है आप उस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं गाइस। और इतना करने के बाद आपके कंप्यूटर पर 100% जो प्ले नहीं हो रही थी ऑडियो वीडियो प्ले हो जाएगी, साउंड नहीं आ रही थी साउंड भी आने लगेगी गाइस। तो आई होप आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में घंटों को भी दबा देना, और जितने ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो मेरी इंस्टाग्राम ID संदीप प्रसाद शांत, जाकर फॉलो कर लेना, उस पर भी मैं नए पोस्ट लेकर के आता रहता हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो पर नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।